अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। पिछली मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसके अंदर मैंने बताया था कि जब आप सबसे पहले नॉलेज टेस्ट देते हैं ट्रकिंग के लिए, तो उसके बाद आपने 103 आवर्स की ट्रेनिंग को कंप्लीट करना होता है रोड टेस्ट के लिए। और साथ में आपने AZ ब्रेक्स जो हैं उसकी क्लासेस लेनी होती हैं और एयर ब्रेक्स की, और उसके बाद जो है वो आप कर सकते हैं। दोस्तों, मैं आपको सबसे पहले क्लियर बता दूं कि मैं इस फील्ड में बिल्कुल न्यू हूं और मैं इस चीज़ को लर्न कर रहा हूं, और जो जो चीज़ें मैं लर्न करता हूं वही मैं आप दोस्तों के साथ शेयर करता हूं। हो सकता है इसमें मेरी मिस्टेक्स भी हों, लेकिन अभी तक जो चीज़ें मैंने लर्न की हैं या जो चीज़ें मुझे इंस्टीट्यूट से पता चली हैं वो मैं आप दोस्तों के साथ शेयर कर रहा हूं। बाकी जब प्रैक्टिकली मैं उन चीज़ों को करूंगा वो भी मैं आपके साथ वीडियोस शेयर करूंगा, ताकि अगर कोई भी दोस्त वही काम करना चाहता है जो मैं कर रहा हूं तो उसके लिए 1% भी अगर बेनिफिट्स क्रिएट कर सके मेरी वीडियोस, तो ये मेरा मेन पर्पज़ है। दोस्तों, हम बात करते हैं कि कनाडा के अंदर, टोरंटो के अंदर स्पेशली जितने भी इंस्टीट्यूट्स हैं, मैंने लास्ट वीक के अंदर अंदर उनको विज़िट किया। तकरीबन 4-5 इंस्टीट्यूट्स को विज़िट किया और बाकी को कॉल्स वगैरह करके इंफॉर्मेशन लेने की कोशिश की। तो पता ये चला कि जितने भी इंस्टीट्यूट्स हैं उनकी जो फीसेस हैं वो $5,000 से लेकर $8,500 कैनेडियन डॉलर्स तक पर कोर्स की जो है वो हैं। ठीक है। और ये जो फीस होती है इसमें आपकी जो गवर्नमेंट की फीसेस होती हैं टेस्ट की वो इंक्लूड नहीं होती। अगर ड्यू टू एनी रीज़न आप दो या तीन रोड टेस्टों में फेल हो जाते हैं तो उसके बाद जो क्लासेस लेनी होती हैं या जो आपने ट्रक ले जाना होता है उसकी पैसे इंक्लूड नहीं होते। इसमें क्या क्या इंक्लूड होता है इसमें हम बात करेंगे। मोस्टली जो इंस्टीट्यूट्स हैं वो आपको बताते हैं कि 5 वीक्स का ये कोर्स होगा, लेकिन ड्यू टू कोरोना वायरस तकरीबन ये कोर्स 2 से 3 महीने पे चला जाता है। उसका रीज़न ये है कि आप क्लास में लिमिटेड लोगों को रख सकते हैं, ट्रक आपके पास कम है, ऊपर ड्राइवर्स कम हैं, सोशल डिस्टेंस की वजह से आप कम जो है वो करते हैं। तो ये तकरीबन 2 से 3 महीने पे चला जाता है। जो मैंडेटरी ट्रेनिंग है वो 103 आवर्स की है कि आपने 103 घंटे की ट्रेनिंग लेनी है, उसके बाद आप जो है वो रोड टेस्ट दे सकते हैं। लेकिन बाज़ इंस्टीट्यूट्स हैं जो कि ज़्यादा ट्रेनिंग दे रहे हैं, जिससे वो उनका जो होता है कॉन्सेप्ट वो ये है कि आपके ज़्यादा प्रैक्टिस होती है तो आपके सक्सेस के ज़्यादा चांसेस होते हैं एज़ कम्पेयर टू अगर आप कम ट्रेनिंग लेते हैं। तो कोई इंस्टीट्यूट 116 आवर्स दे रहा है, कोई इंस्टीट्यूट 126 आवर्स दे रहा है, एक तो इंस्टीट्यूट 200 आवर्स की ट्रेनिंग दे रहा है रोड टेस्ट से पहले, लेकिन ऑफ कोर्स वो आपसे फीस भी इतनी चार्ज करते हैं। दोस्तों, दूसरे नंबर पे जो जी है, लाइक एयर ब्रेक्स है, उसकी जो सर्टिफिकेट है उसके लिए अलग से फीस होती है। बाद इंस्टीट्यूट उसी में शामिल कर देते हैं। नॉर्मली 350 कैनेडियन डॉलर के मुताबिक यहाँ पे जो है वो मोस्टली जो मैंने नोट किया है 3-4 इंस्टीट्यूट्स में वो $350 होती है। और इसके बाद जो है आपने कुछ क्लासेस जो हैं वो क्लास में लेनी होती हैं, जिसमें ये आपको थ्योरी पढ़ाते हैं। उसमें 36 आवर्स के करीब जो है वो आपकी क्लास में ट्रेनिंग होती है, और उस क्लास के अंदर आपको कंप्लीट A to Z समझाया जाता है। मैंने 2 क्लासेस अटेंड की हैं तो मुझे आइडिया है कि आपको गाड़ी के फंक्शंस के बारे में, उसकी ब्रेक्स के बारे में, उसके टायर्स के बारे में एक पहले से थ्योरेटिकली कॉन्सेप्ट दे दिया जाता है कि आपने आगे क्या करना है प्रैक्टिकल से पहले। 36 आवर्स की आप क्लासेस लेते हैं, उसके बाद आप आ जाते हैं जी यार्ड ट्रेनिंग में या ड्राइविंग में। वो तकरीबन 51 आवर्स की जो है वो है, जिसमें आप जो है वो 1-to-1 पर्सन ड्राइवर के साथ बैठे होते हैं, इंस्ट्रक्टर के साथ बैठे होते हैं और आप अपना उसको चला रहे होते हैं। मोस्टली जो इंस्टीट्यूट्स हैं वो 51 to 55 आवर्स तक की इन 1-to-1 ट्रक में ड्राइविंग का आपको आवर्स देते हैं। ठीक है। उसके बाद आ जाती है ग्रुप यार्ड वर्क। ग्रुप यार्ड वर्क में जो है वो बैकिंग है, इंस्पेक्शंस है, कपलिंग है, अनकपलिंग है, ये सारी चीज़ें आपने करनी होती हैं। और अराउंड 16 आवर्स जो है वो इसके आपने लगाने होते हैं। तो इस तरीके से ये तकरीबन पूरा हो जाता है। अब हम बात करते हैं कि 5,000 से लेकर $8,500 तक टोटल कॉस्ट आती है। $5,000 मेरे ख्याल में थोड़ी सी कम प्राइस है। ये उन लोगों के लिए है जो गल्फ़ कंट्रीज से आ रहे हैं या इंडिया पाकिस्तान से आ रहे हैं, जिनके पास ऑलरेडी एक्सपीरियंस है इंटरनेशनल का, ख़ास तौर पे गल्फ़ के। जो गल्फ़ की क्योंकि ड्राइविंग है वो मोस्टली सेम है कनाडा की ड्राइविंग के, तो थोड़ा सा आपको आसानी हो जाती है। तो मेरे ख्याल में ये थोड़ी सी कम प्राइस है। जो जेन्युइन
प्राइस है वो अराउंड 6000 के करीब आती है, क्योंकि मैंने जितने भी इंस्टीट्यूट से पता किया उनमें से 3 या 4 इंस्टीट्यूट्स ने मुझे तकरीबन 3 इंस्टीट्यूट्स ने मुझे $6000 तक के करीब बताया। तो इट मीन्स के $6000 इज़ अ रीज़नेबल फीस इस पूरे के पूरे कोर्स के लिए। और दूसरे नंबर पे आपने इंस्टॉलमेंट्स में पे करना होता है, कोई जल्दी नहीं है कि आपने वन शॉट में पे करना है। आप $1000 $1000 $1000 करके कर सकते हो, बट रोड टेस्ट से पहले पे करनी है, रोड टेस्ट के बाद वो एक्सेप्ट नहीं करते। और दूसरे नंबर पे जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो ये कि अगर जब भी आप इंस्टीट्यूट जाएं आप उनसे ज़रूर कंफर्म करें कि आप जो है वो कितने रोड टेस्ट हमें अलाउड करोगे, क्योंकि ट्रेनिंग लेने के बाद जब आप रोड टेस्ट के लिए जाते हो तो रोड टेस्ट के लिए आपका ट्रक जो है वो इंस्टीट्यूट जो जहाँ पे आप पढ़ रहे होते हो वहाँ का ट्रक आपके साथ जाता है और वहाँ जाके आप जो है वो टेस्ट देते हो। अगर आप फेल हो जाते हो, बिकॉज ट्रकिंग की जो इंडस्ट्री है कोई छोटी इंडस्ट्री तो नहीं है, बहुत बड़ी चीज़ है, और आपने कहीं पे भी मिस्टेक की तो आप फेल हो, तो दोबारा मोस्टली इंस्टीट्यूट्स 2 ट्राइज जो है ना वो आपको अलाउड करते हैं कि 2 ट्राई तक हमारा ट्रक फ्री ऑफ कॉस्ट जाएगा, आप जो है इसी फीस में शामिल है। फ्री ऑफ कॉस्ट तो नहीं, ये जो फीस चार्ज कर रहे हैं $6000 के करीब उसमें शामिल है। अगर उसके बाद जाओगे तो हर इंस्टीट्यूट का डिफरेंट है, कोई $350 चार्ज कर रहा है, कोई $700 चार्ज कर रहा है। तो ये उनके ट्रक की वो एक होता है कि जो आपको ले जाने देते हैं। इसमें जो गवर्नमेंट की फीसेस हैं एमटीओ की वो इंक्लूडेड बिल्कुल भी नहीं है, वो आपने सेपरेट पे करनी है, ऑलमोस्ट $99 के करीब है। ओके, सो दोस्तों ये तकरीबन मैंने आपको मोस्टली जो चीज़ें हैं वो क्लियर कर दी, और बाकी तो लाजिम बात है डिटेल है, 103 आवर्स है, मैं 5-6 मिनट की वीडियो में कैसे बता सकता हूँ, लेकिन जो अभी तक इन्होंने समरी बताई है वो बताई है। इम्पॉर्टेंट चीज़ एक ये कि अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपके पास वैलिड जी का लाइसेंस होना चाहिए। कनाडा में जो कार का फुल लाइसेंस होता है जिसपे आप कंप्लीटली जो है वो गाड़ी को चला सकते हैं। और दूसरे नंबर पे आपकी जो ग्रेड 10 है उसके इक्विवेलेंट आपकी इंग्लिश होनी चाहिए। और अगर आपके पास ईसी आपने करवाया हुआ है तो डेट्स ग्रेट, ठीक है। मैं जितने भी दोस्त हैं बाहर अगर उन्होंने 12 की हुई है या पाकिस्तान में एफएससी एफए वगैरह किया हुआ है और आप अपने होम कंट्री में हो तो बेस्ट चीज़ है अपना ईसीए करवा के रख लो, ये फ्यूचर में आपको काम देगा। अगर आपने नहीं किया हुआ तो फिर यहाँ पे एक टेस्ट होता है, वो आपने देना होता है, बेसिक लेवल का टेस्ट होता है, 50 क्वेश्चंस होते हैं, 80% से ज़्यादा आपने सक्सेस करने होते हैं, और वो आप टेस्ट देते हो। टेस्ट की वो जो रिपोर्ट होती है वो इंस्टीट्यूट साल लगाता है और उसके बाद जो है वो प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है। एक इम्पोर्टेंट बात जैसे जी लाइसेंस में होता है कि आप यहाँ पे जाते हो ड्राइव टेस्ट पे और वहाँ जाके अपने लिए रोड टेस्ट बुक करते हो। ट्रकिंग में ऐसा नहीं है, ट्रकिंग में जो इंस्टीट्यूट है वो आपके लिए रोड टेस्ट को बुक करता है एज कम्पेयर टू लाइक आप खुद ड्राइव टेस्ट में जाके नहीं कर सकते। तो आपने कुछ इंस्टीट्यूट्स ऐसे भी होते हैं जो स्टार्टिंग में, क्योंकि ड्यू टू कोरोना वायरस आजकल ज़्यादा टाइम लग रहा है, तो कुछ इंस्टीट्यूट्स ऐसे भी हैं जो कि कम टाइम में आपको वो देते हैं। लाइक आप जब जिस दिन स्टार्ट करते हो वो आपकी 2 या 3-4 महीने बाद की डेट्स बुक कर लेते हैं, तो आपका काफ़ी टाइम सेव होता है, बजाय इसके कि आप कंप्लीट करें और उसके बाद पता चले कि जी वो तो है ही नहीं। तो बाकी ये इंस्टीट्यूट्स पे डिपेंड करता है, और कुछ इंस्टीट्यूट्स के पास ऑप्शन होता है, कुछ इंस्टीट्यूट्स के पास नहीं होता। तो खैर दोस्तों, आई होप कि जितनी भी बातें थी वो सारी की सारी मैंने कवर कर दी हैं, और इसके अलावा जो है बाकी तो जैसे जैसे मैं कोर्स करता जाऊंगा और इन चीज़ों को ऑब्जर्व करता जाऊंगा तो मैं इससे रिलेटेड वीडियोस वगैरह बनाऊंगा। लेकिन क्योंकि हर बंदा ट्रक ड्राइवर नहीं बनना चाहता तो मैं इसका थोड़ा सा सेपरेट टॉपिक रखूंगा। वीक में 2 वीक्स में 1-2 डेज के लिए जो है वो अब कुछ जो है वीडियोस वगैरह अपलोड कर दी, तो इससे क्या होगा कि वो तमाम लोग जो कि इंटरेस्टेड हैं उनके लिए बेनिफिशियल होगा। ख़ास तौर पे मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर कर सकूंगा, क्योंकि वीडियोस तो काफ़ी पड़ी हैं लेकिन हर पर्सन का एक्सपीरियंस डिफरेंट होता है। तो मैं अगर अपना एक्सपीरियंस शेयर करूंगा और किसी एक बंदे को भी बेनिफिट हो जाता है तो दैट्स माय गोल। तो दोस्तों, थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग माय वीडियोस। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें, एंड थैंक यू सो मच।